वही ना, कितना बड़ा है। आदमी अगर आ गया तो क्या करेगा ये, देखिए। ये दहान मार रहे। फोटो लीजिए। तो क्या कर किए थे अब उस समय? फिर आ रहे फोटो लीजिए। अब हम लोग जा रहे हैं मछली के घर, मछली फिश हाउस में हम लोग जा रहे हैं। फिश हाउस
गेट बंद हो रहा है, जल्दी गेट बंद हो रही है, अब हम लोग को निकलना पड़ेगा, जल्दी आ जाइए। तो अब हम लोग निकल रहे हैं, देख सकते हैं थक चुके हैं, तब हम निकल रहे हैं। चलिए, थक गए हैं बहुत ज़्यादा। ठीक है, जब नेक्स्ट बार आएंगे, जब नेक्स्ट बार आएंगे तो फिर से आएंगे। उस समय अच्छे से, इस बार अच्छे से वीडियो भी नहीं बना। तो नेक्स्ट बार अच्छे से बनाएं। चलिए चलते हैं, बाय। ये बाहर आ चुके हैं, पल्लवी देख सकते हैं बाहर का सीन। थक गए हैं बहुत ज़्यादा। नेक्स्ट बार जब आएंगे ना तब आप लोग को अच्छे से दिखाएंगे चिड़ियाघर, क्योंकि बहुत थक भी गए थे ना हम लोग, और 2:30 बजे आए थे तो थोड़ा अच्छे से नहीं घूम पाए। नेक्स्ट बार सवेरे आएंगे ताकि हम लोग और अच्छे से घूमें और अच्छे से आप लोग के लिए वीडियो बनाएं पटना के चिड़ियाघर का। देखते हैं ऑटो वाला आया है कि नहीं अभी तक। हाँ, अगर ऐसा होगा तो फिर कभी फिर आएंगे तो फिर आप लोग को दिखाएंगे। थैंक यू। वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दें। थैंक यू। आ चुके हैं रेस्टोरेंट, हम लोग को बहुत भूख लग चुकी थी तो खाने की बहुत ऐसे भूख लग चुकी थी, खाने के लिए आ गए। पेट खाली हो गया। हम लोग की पेट खाली हो चुकी है, बाबा देखते हैं क्या है मेन्यू में। देख सकते हैं हम लोग का मेन्यू आ चुका है। पल्लवी ने वेज चाउमीन ऑर्डर किया था, मैंने चिकन चाउमीन ऑर्डर किया था, तो आ चुका है। अब हम लोग खाने वाले हैं। हम लोग घर आ चुके हैं, आप देख सकते हैं मेरी दीदी का घर कितना सुंदर से सजाई हुई है। थके हुए हैं, अब सिर्फ सोना है। बहुत थक गए हैं, खाना भी खा चुके हैं, पेट भी फुल हो चुकी है, अब तो सिर्फ सोना है। अब हम लोग को सिर्फ सोना है। तो अब हम लोग मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग पे, तब तक के लिए बाय। और बाकी जो कमी रह चुकी है तो इसके लिए सॉरी। तो नेक्स्ट बार और अच्छे से बनाएंगे, तब तक के लिए बाय। नेक्स्ट ब्लॉग में मिलते हैं, बाय, गुड नाइट। तो हम लोग अब जा रहे हैं, हम करने लोग नीचे जा रहे हैं, टेम्पो आ चुकी है, ऑटो। बेगूसराय। मेरी उतरने में प्रॉब्लम हो रहा है, कितना सीढ़ी है। बेगूसराय हम लोग को बुला रहा है। तो अब हम लोग अपने घर जा रहे हैं, बेगूसराय, अपना शहर। पटना से बेगूसराय। अब क्या करें, बहुत जगह घूमना बाकी रह गया है, बट जाना भी जरूरी है। नेक्स्ट डे आएंगे तो फिर जाएंगे कहीं। फिर कभी आएंगे तो फिर घूमेंगे, जो जगह बाकी रह गया घूमना फिर घूमेंगे। अब हम लोग जा रहे हैं, मन लग रहा है जाने में? हाँ, नहीं लग रहा? बिल्कुल भी नहीं। तुम आते जाइए।
यहाँ पे हम लोग स्टेशन आ गए हैं। तो आप देख सकते हैं स्टेशन बगल में, आपको जैसे बताए थे कि अगर हनुमान मंदिर होगा तो जाना, तो जाएंगे, बट गए नहीं क्योंकि इतना लंबा लाइन था कि जाना तो नामुमकिन था। तो इसीलिए हम लोग बाहर से ही प्रणाम कर लिए, पूजा कर लिए बाहर से। तो अब हम लोग स्टेशन आ चुके हैं, जाने वाले हैं। अब 2 बजे ट्रेन है हम लोग की। 2 बजे है ना? कितना टाइम हो रहा है? 1:35 हो चुका है। चलिए। आ चुके हैं बेगूसराय, देख सकते हैं ट्रेन खुल चुकी है। इतना दिक्कत हुआ उतरने में कि बता नहीं सकते हैं। बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गया, बट फिर भी कैसे करके उतर गए। उतर चुके हैं, हाँ, उतर गए ना आखिर। कैसे भी करके उतर गए। ओह गॉड। हैं अब हम लोग बेगूसराय आ चुके हैं। बहुत भीड़ थी, बहुत मुश्किल से हम लोग नीचे उतरे ट्रेन से। हाँ, देख लीजिए बेगूसराय का स्टेशन। बैक टू बेगूसराय। अब पता नहीं कब जाएंगे पटना। जब भी जाएंगे तो फिर अच्छे से घूमेंगे इस बार, अच्छे से, बिल्कुल अच्छे से घूमेंगे, क्योंकि इस बार तो बिल्कुल भी अच्छे से नहीं घूमे, क्योंकि पापा का काम भी था, तो इसीलिए दीदी आने थे ना बहुत। उनका फ़ोन तो 1 मिनट के लिए भी रुकता ही नहीं था। प्रिया फ़ोन आया, पल्लवी चलो जल्दी से पैकिंग करो, एग्ज़ाम हो गया। चलो क्या करें, अब जाना पड़ रहा है। लेकिन जब नेक्स्ट बार आएंगे ना, बिल्कुल अच्छे से वीडियो बनाएंगे। पल्लवी थोड़ा दिखाओ पोज मार के। हालत खराब है 2 दिन से ट्रैवल करके। हाँ।